बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज की इस वीडियो का टॉपिक है HVAC इंटरव्यू पार्ट 6। जैसा कि हमने आपको प्रीवियस वीडियो में पार्ट 5 तक इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में बताया है, अब पार्ट 6 में हम आपको HVAC में इंटरव्यू क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो हम आपको बताएंगे। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, विच मेटल कॉइल इज़ बेटर फॉर हीट ट्रांसफ़र? कौन सी कॉइल मेटल कॉइल हीट ट्रांसफ़र के लिए बेहतर है? ऑप्शन ए एल्यूमिनियम कॉइल, ऑप्शन बी कॉपर कॉइल, ऑप्शन सी स्टील। एंड द राइट आंसर इज बी कॉपर कॉइल। कॉपर कॉइल हीट ट्रांसफ़र के लिए मेटल कॉइल बेहतर है। सेकंड क्वेश्चन, 2 टन एयर कंडीशनर रिमूव हीट द रेट ऑफ BTU पर आवर। कि 2 टन एयर कंडीशनर कितनी हीट को रिमूव करता है? ऑप्शन ए 18,000 BTU पर आवर, ऑप्शन बी 12,000 BTU पर आवर, ऑप्शन सी 24,000 BTU पर आवर। एंड द राइट आंसर इज सी 24,000 BTU पर आवर। जैसा कि पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि 1 टन 18,000 BTU के बराबर होता है, इसी तरह से 2 टन 24,000 BTU पर आवर के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर 3, विच पार्ट प्रोड्यूस कूलिंग इफेक्ट इन रेफ्रिजरेशन सिस्टम? यानी रेफ्रिजरेशन सिस्टम में कौन से पार्ट में कूलिंग इफेक्ट होता है? ऑप्शन ए एवेपोरेटर, ऑप्शन बी कंडेंसर, ऑप्शन सी कंप्रेसर। एंड द राइट आंसर इज एवेपोरेटर। एवेपोरेटर में कूलिंग इफेक्ट होता है। एवेपोरेटर में एवैक्यूएशन प्रोसेस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 4, रेफ्रिजरेंट शुड हैव बॉइलिंग पॉइंट। रेफ्रिजरेंट का बॉइलिंग पॉइंट कितना होना चाहिए? ऑप्शन ए लो, ऑप्शन बी हाई, ऑप्शन सी बोथ। एंड द राइट आंसर इज ए लो। रेफ्रिजरेंट का बॉइलिंग पॉइंट जो है ना वो लो होना चाहिए है। क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट अफेक्ट ऑन कूलिंग इफ सक्शन प्रेशर डिक्रीज इन वेपर कंप्रेशन सिस्टम? अगर वेपर कंप्रेशन सिस्टम में सक्शन प्रेशर कम हो जाए तो हमारे सिस्टम की कूलिंग में क्या अफेक्ट होगा या क्या असर पड़ेगा? ऑप्शन ए कूलिंग इंक्रीज, ऑप्शन बी कूलिंग डिक्रीज, ऑप्शन सी बोथ। एंड द राइट आंसर इज बी कूलिंग डिक्रीज। कूलिंग कम हो जाएगी। अगर सक्शन प्रेशर कम हो जाएगा तो कूलिंग कम हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 6, विच रेफ्रिजरेंट इज नॉट इन्वायरमेंट फ्रेंडली? इनमें से कौन सी रेफ्रिजरेंट है जो कि इन्वायरमेंट में फ्रेंडली नहीं है? ऑप्शन ए R32, ऑप्शन बी R410A, ऑप्शन सी R22। एंड द राइट आंसर इज सी R22, not environmentally friendly gas. Question number 7, 1 ton ice and 1 ton air conditioner has same cooling effect. Is it right? क्या 1 टन आइस यानी बर्फ़ और 1 टन एयर कंडीशनिंग की कूलिंग इफेक्ट जो है सेम होगा? ऑप्शन ए यस, ऑप्शन बी नो। एंड द राइट आंसर इज ए यस, दोनों का कूलिंग इफेक्ट सेम होगा। इट इज़ राइट। क्वेश्चन नंबर 8, विच एयर कंडीशनिंग सेव 30% इलेक्ट्रिसिटी पावर? इनमें से कौन सा एयर कंडीशनर है जो कि 30% सेव इलेक्ट्रिसिटी की पावर करता है? ऑप्शन ए इन्वर्टर है, AC है, ऑप्शन बी नॉन इन्वर्टर AC, ऑप्शन सी बोथ। एंड द राइट आंसर इज ए इन्वर्टर AC। इन्वर्टर AC 30% आपकी एनर्जी कंज्यूम जो होती है ना उसे सेव